नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से सभी का स्वागत है स्टडी पॉइंट 24 पर। इस चैनल के माध्यम से रोजगार से जुड़ी जितनी भी सूचनाएं होती है वो दी जाती हैं। तो एक बार फिर से हाजिर हूं आप लोगों के बीच। यूपी ने कनिष्ठ सहायक भर्ती की हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा तथा हिंदी अशुलेखन एवं टंकण परीक्षा आयोजित कराने के संबंध में सूचना जारी की है। ये देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश अधिनियम सेवा चयन आयोग ने ये जो टाइपिंग की डेट है सबकी अनाउंस कर दी है। देख लेते हैं पूरे सही तरीके से कि विज्ञापन संख्या 1, ये देख लेते हैं। विज्ञापन संख्या 1 2017 परीक्षा का नाम है कनिष्ठ सहायक विशेष चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2017। इसकी टंकण की तिथि है यानी टाइपिंग की 1 नवंबर और 2 नवंबर को ये तिथि रखी गई है। और इसका समय रखा गया है सुबह 10 से 1 बजे तक और 2 से 5 बजे तक। ये लखनऊ में इसकी टाइपिंग होगी। ठीक है, आगे देखते हैं। 26 परीक्षा बटे 2016 विज्ञापन संख्या है ये, और परीक्षा का नाम है सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक प्रतियोगात्मक परीक्षा 2016। इसकी जो टाइपिंग की डेट है 13 नवंबर से 21 नवंबर तक इसकी टाइपिंग होगी और ये भी लखनऊ में ही होगी। अगली विज्ञापन संख्या 27 परीक्षा बटे 2016 सम्मिलित अशुलिपिक प्रतियोगात्मक परीक्षा। इसकी जो टाइपिंग और टंकण की अशुलेखन इन सभी की जो टाइपिंग है ये है 23 नवंबर से 7 दिसंबर तक इसकी टाइपिंग की या फिर जो टंकण है इनकी डेट रखी गई है। और ये भी जो स्थान है इसका टंकण और टाइपिंग का लखनऊ में ही कराई जाएगी। ठीक है, देख सकते हैं आयोग के उपरोक्त विज्ञापन से संबंधित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि संबंधित अभ्यर्थियों को अगले चरण की हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा तथा हिंदी अशुलेखन एवं टंकण परीक्षा की तिथि, समय पाली और परीक्षा केंद्र की सूचना यथा समय प्रवेश पत्र के माध्यम से पृथक दी जाएगी। यानी अलग से इस बारे में सूचना दी जाएगी कि आपका जो एग्ज़ाम जो आपकी टाइपिंग होगी वो किस स्थान पर, किस कॉलेज या फिर किस इंस्टीट्यूट में होगी। ठीक है, जो प्रवेश पत्र जारी होंगे तब उसके माध्यम से आपको ये सूचना दी जाएगी। प्रवेश पत्र डाउनलोड होना प्रारंभ होने की सूचना शीघ्र ही आयोग की वेबसाइट upsc.gov.in पर उपलब्ध करा दी जाएगी। तो जो विद्यार्थी इस परीक्षा से संबंधित है वो अपनी जो है टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए। आपकी टाइपिंग होने वाली है और ये स्थान रखा गया है लखनऊ में ही। ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और आपको कोई सवाल है तो हमसे पूछ सकते हैं। थैंक यू।